हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपके पास सैमसंग का फ़ोन है जो कि फ़िलहाल लेटेस्ट है और आपको उसमें आ गई है दिक्कत कि उसमें से आवाज़ नहीं आ रही है, चाहे वह गाने की आवाज़ हो, रिंगटोन की आवाज़ हो या कॉल की आवाज़ हो या किसी भी तरीके की आवाज़ हो, वो नहीं आ रही है। तो इसकी क्या वजह है, हम इसको ठीक कैसे करें, आइए जानते हैं। यहाँ पर मैं आपको 2 से 3 स्टेप बताने वाला हूँ। आप इन स्टेप्स को फॉलो करें और आपकी दिक्कत 100% सॉल्व हो जाएगी। सबसे पहला स्टेप है, आप अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर दीजिए, यानी रीस्टार्ट कर दीजिए और आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी। पर अगर इससे काम नहीं बन रहा है तो यहाँ पे आप वॉल्यूम बटन यूज़ करें और यहाँ पे आप इसे आगे बढ़ा के देखें या 3 डॉट पे टच करें इस वाले पे, तो यहाँ पे आपके पास सारे ऑप्शन चालू हो जाएंगे। आप इसे बढ़ा के देखें, अगर नहीं होता है तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, म्यूट ऑल साउंड टर्न ऑन। तो इसका मतलब आपने सेटिंग में से इसको चालू कर दिया है, यानी इसको सेटिंग को बिगाड़ दिया है, तो उसे ठीक करना पड़ेगा। तो ठीक करने के लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। मोबाइल के सेटिंग्स में जाइए, नीचे की तरफ आइए, यहाँ पे आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, ये वाला ऑप्शन आप इसे ध्यान से देख लीजिए और ओपन कर लीजिए। यहाँ पे आपको मिलेगा चौथे नंबर पे हेयरिंग इन्हेंसमेंट, यानी स्पीकर बना होगा, आप इसे ओपन करें और यहाँ पे आपके पास वाला पेज आएगा और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा म्यूट ऑल साउंड, ये आपका अनेबल होगा, आप इसे बंद कर दीजिए और इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाएगी और आप आवाज़ कर सकते हैं अपने फ़ोन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि वाइट हो गए हैं, पहले ये हो नहीं रहे थे, अब ये हो गए हैं और ऐसा आप इसे यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।